मैंने कुछ दिन पहले तुम्हें कॉल किया था और मैसेज भी किया था, लेकिन तुमने कोई रिप्लाई नहीं किया। मैं तुम्हें रिस्पॉन्ड क्यों करूं रीनू? मैं थक चुका हूँ। देखते रहो सिंगल टिक का डबल टिक हुआ या नहीं, डबल टिक का ब्लू टिक हुआ या नहीं। अब मैं और नहीं कर पाऊंगा, मैं थक चुका हूँ। वैसे तुमने मुझे कॉल क्यों किया था? कोई जरूरी बात थी क्या? नहीं, उस दिन जब हमारी बात हुई थी उसके बाद अमल ने बताया तुम बहुत अपसेट थे। उसके बाद मुझे बहुत बुरा लगा, इसलिए मैंने कॉल किया था। ओह, तुम्हें बुरा लगा था इसलिए? सिर्फ वही मैटर करता है ना?